मैं कई बार सोचता हूं, जब मैं थक जाता हूं, मुझे लगता है कि मेरे साथ जो लोग टिकट मांगते थे 98 के अंदर, जिनको मैंने टिकट दिलाए, वो 2-2, 3-3 बार मंत्री रह गए। मेरे समर्थक, उनकी भी उम्र बढ़ रही है, मेरी भी बढ़ रही है। वो कह रहे हैं कि आपके पिताजी के साथ है, मेरे पिताजी आपके साथ हो गए, पूरा जीवन निकल गया, थे मंत्री कौन बनया? एक ही बात कहते हैं कि मुख्यमंत्री की तो बात चली नहीं ना राजस्थान में, थे मंत्री कौन बनया? मैं परेशान होता हूँ। इतने में आवाज आती पर्वत सर से, हनुमान जी उखाड़ फेंक दो सरकार। तो भाई मंत्री कहां से बनो? उखाड़ के फेंकना काम करो ना। बाड़मेर से आवाज आती है, बीकानेर से भ्रष्टाचारियों का खात्मा करो, अन्याय के खिलाफ लड़ो। लड़ेंगे,